Hello and you're watching Club Rai. We're back again, and you know from the visuals we are in Lucknow. You can see the mesmerizing monument. It's so beautiful, so nice. Generally we reach Lucknow with a huge preconceived notion that it's going to be dark at night, but trust me, it is not exactly what we think. Lucknow is one of the most lit up cities I have come across, and today we will talk about lights. Before we begin the video, we tell you there are places like Hussein Ganj where we were staying. It was lit up. Vidhan Sabha was lit up. In fact, every single corner of Lucknow was lit up. Of course, it is a little crowded space, but if you live in Gomti Nagar area, you will be very comfortable. So we were talking about lights. We have come to this school called Lights Gallery. We'll talk to the owner. Hello Kunal ji. Hello. How are you doing, sir? Fine, sir. Sir, this is my second vlog in Lucknow. Okay. And I'm very happy that I have come to this store. बाहर से मैंने देखा था तो मुझे लगा कि मतलब इट्स लाइक अ पैराडाइज लाइट्स के लिए तो हमारे व्यूअर्स को एक बार आपकी तरफ से जानना चाहेंगे कि व्हाट इज द नेम ऑफ द स्टोर सो लाइट्स गैलरी लाइट्स गैलरी या ओके और कितना पुराना है ये स्टोर हमारा सर ये ऑलमोस्ट 10 इयर्स 10 इयर्स राइट ओह ओके एंड आई हर्ड कि इन लखनऊ अदरवाइज वी आर हैविंग टू स्टोर्स इन कानपुर अच्छा एंड ऑलमोस्ट 35 इयर्स ओल्ड Oh, there are two stores in Kanpur, yeah. 35 years old. And you said there's one more store which is in Gurugram. Okay. And all belongs to the same company. Right. Okay. By the same name. Same name. All right. Now, two important questions. Yeah. First, we'll start with what kind of lights you have. Product range ki baat karenge, ki kaun-kaun si lights hai humare paas? Sir, product mein we are having ceiling lights. Okay. Fancy chandeliers, mm-hmm. garden lights. All right. And then... Conceal lights, wall brackets. Okay. मतलब light में we are having everything. अच्छा जो भी ज़रूरत की चीज़ होती है light में सब है. Facade lightning. अच्छा. Everything. Facade lightning. और आपके पास lamp shades भी हैं काफ़ी yeah, सारे मैंने देखा. Lamp shade, pedestal lamps. Okay. We are having exclusive range of Tiffany's. Tiffany's. Yeah. Original क्या होता Tiffany. This is original Tiffany. Okay. I'm not supposed to do this, but I'll turn the camera up because आप दिखा रहे हैं मुझे. Yeah. This light is called as Tiffany. Handmade pieces, small glasses को जोड़ के बनता है। Okay, this is called Tiffany's. हाँ. This is from Italy, sorry, right. from Turkey. Turkey. From And, Turkey. Light के trade में this is gold. अच्छा. Lifetime pieces हैं। हम्म. Almost 100 साल भी रख दो तो ऐसे ही रहेगा। अच्छा, ये light की खासियत ये है कि इसमें छोटे-छोटे pieces को ये सारा handmade है, हाथों से जोड़-जोड़ के बनता। जी. This is not colored glasses, मतलब color नहीं किया हुआ, painting नहीं है। अच्छा। ये छोटे-छोटे glasses ऐसी color के जिनको जोड़-जोड़ के बनाया हुआ। तो दो piece कभी इसमें identical नहीं हो सकते हैं ना? मिल जाते हैं, pieces भी मिलते हैं। और यही शायद उसकी beauty भी होती है। This is beauty. ओके हम इंडिविजुअल प्रोडक्ट में चले गए अभी तो प्रोडक्ट रेंज की हम बात कर रहे थे आपके पास ऑलमोस्ट हर एरिया के लिए लाइट है हर एरिया के लिए शैंडलियर्स की भी बहुत सारी वैरायटी है शैंडलियर्स की फुल रेंज वी आर हैविंग ओके हमारा प्राइमरी फोकस जो है वो शैंडलियर्स एंड वॉल लाइट्स के ऊपर रहता है क्योंकि हमारे मैक्सिमम व्यूअर्स वही हैं तो एक दो चीज़ें हम आपसे जानना चाहेंगे फ्रॉम द क्रिएटिव पर्सपेक्टिव कि सपोज समबडी इज चूजिंग अ शैंडलियर ओके तो किस चीज़ का खास ख्याल रखना चाहिए उसको शैंडलियर्स अगर शैंडलियर्स वो देख रहे हैं कस्टमर्स जी. तो बेसिकली क्रिस्टल कौन सी क्वालिटी के यूज़ हो रहे हैं जी एलईडी कौन सी क्वालिटी की है अच्छा एंड देन बाकी मेन क्रिस्टल्स का ही रोल है शैंडलियर्स में ओके और अगर मेटल में जा रहे हैं तो फिर मेटल की क्वालिटी क्या है ब्रास फिनिश कैसी है उसकी पॉलिश कैसी है बस यही सब देखना होता है ठीक है और उसका जो मैचिंग वॉल लाइट्स होता है बहुत सारे लोग उसको मैच नहीं करते बहुत नहीं कर पाते बट 80% में हम सेम डिज़ाइन दे देते हैं अच्छा फॉर एग्जाम्पल अगर आपके पीछे ये देखें राइट साइड में एक है क्रिस्टल का तो इसका मैचिंग वॉल लाइट्स भी मिल जाता है आपके पास है ना एक ये है ठीक है आपके पास वेस्टर्न से लेके इंडियन डिज़ाइन इटालियन डिज़ाइन ऑस्ट्रियन डिज़ाइन भी हैं वी आर हैविंग ऑस्ट्रियन रेंज इग्लू और उसके यूपी के डिस्ट्रीब्यूटर हैं अच्छा पूरे यूपी के डिस्ट्रीब्यूटर इग्लू की ऑस्ट्रिया की रेंज पूरी हमारे पास उसका सेक्शन हमारा सेकेंड हाफ में बना हुआ है अच्छा इसमें एंटायर रेंज वी आर हैविंग डेकोरेटिव शैंडलियर्स पेडिस्टल वॉल लैंप्स ओके आउटडोर लाइट बोलार्ड्स वाओ पोल लाइट्स अच्छा एवरीथिंग ओके और कुणाल जी एक चीज और होती है कि जो फ्लैट्स छोटे होते हैं उनमें हाइट ज्यादा नहीं होती है मल्टी स्टोरी बिल्डिंग्स हैं आजकल बहुत ज्यादातर लोग हाई राइज टावर्स में रहते हैं जी वहां पे हाइट बहुत ज्यादा नहीं होती है
तो लोग जो है बहुत लो लेवल शैंडलियर्स अवॉइड करते हैं जी। तो आपके पास वो ऑप्शंस हैं जो कि सीलिंग टचिंग होते हैं, सीलिंग फिक्स ऑप्शंस आते हैं जो मतलब फ्लैट्स में हम लगा सकते हैं जहाँ पे हाइट ऑलमोस्ट 8.5-9 होती है सीलिंग की, तो वहाँ पे सीलिंग फिक्स शैंडलियर्स लग जाते हैं। उसमें एलईडी फिक्सर्स भी आते हैं, क्रिस्टल में भी आते हैं, जिसमें बहुत ज़्यादा हाइट से मैटर नहीं करता, अच्छा थोड़ा सा ही वो कवर करता है। आजकल तो उनके अंदर लगने वाली लाइट्स भी बड़ी अलग अलग आ गई हैं, ब्यूटीफुल लाइट्स अलग अलग डिफरेंट कलर्स में, डिफरेंट कलर्स, 3 कलर ऑप्शंस। ओके ऑलराइट। एंड साइड लैंप्स के बारे में अगर कहें तो आपके पास वो कितने सारे वैरायटी है साइड लैंप्स, टेबल लैंप्स, टेबल लैंप्स बहुत वैरायटी है हमारे पास। अच्छा उसमें भी ऑल ब्रांड्स, फिलिप्स में भी है, इग्लू में भी है और कुछ अपने भी हमारे कस्टमाइज भी हैं। अच्छा टिफनीज में भी है, मतलब ऑलमोस्ट सारी रेंज हमारे पास टेबल लैंप। जो आपका अपना कस्टमाइज ब्रांड है उसका कोई नाम है ब्रांड का? लाइट गैलरी के थ्रू ही आता है वो भी। अच्छा लाइट गैलरी के नाम से आता है। लाइट गैलरी के नाम से। और आपके स्टोर में जितने भी सारे आपने वैरायटी बताई हमें, जितने भी मॉडल्स बताए जी, वो डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज से आते हैं। कौन कौन सी प्राइमरी कंट्रीज हैं जहाँ से आप इम्पोर्ट करते हैं? इटली, इटली हो गया, ऑस्ट्रिया हो गया, ओके, देन चाइना से भी होता है। अच्छा ऑलराइट, बाकी इंडिया से भी। अच्छा इंडिया का खुद का भी है? इंडिया के भी प्रोडक्ट्स। ऑलराइट। अब वो लोगों के लिए जो कि आपके यहाँ से स्टोर से ख़रीदना चाहते हैं और वो चाहते हैं कि उनके घर पे डिलीवरी हो जाए उसकी जी, चाहे वो अपना गार्डन लाइट्स हो या लैम्प शेड्स हो, सीलिंग हो जी, या फिर इवन वॉल लाइट्स हो जी, तो क्या ऑल ओवर इंडिया आप डिलीवर करते हैं? हाँ ऑल ओवर इंडिया हम करते हैं, बाकी लखनऊ जहाँ हमारा स्टोर लोकेटेड है कानपुर, वहाँ तो हम फ्री ऑफ कॉस्ट डिलीवरी करते हैं, कोई चार्जेस भी नहीं लेते कस्टमर से। ओके लखनऊ में अगर किसी भी लोकेशन में है तो हम फ्री ऑफ कॉस्ट डिलीवर करा देते हैं। ऑलराइट। और बाकी बाहर जाने के लिए फिर कोरियर सर्विसेज हैं जिसके थ्रू हम अपना प्रोडक्ट भेज देते हैं। ओके राइट। इसमें थोड़ा सा डैमेज इसका रहता होगा क्योंकि ग्लास प्रोडक्ट हैं, डैमेजेस होने के चांसेस होते हैं, बट हम उसकी पैकिंग इसी तरीके से करते हैं कि बहुत ही रेयर चांस हो कि वो डैमेज हो जाए। अच्छा हमारी पैकेजिंग बहुत अच्छी है, हम उसी अकॉर्डिंग उसको पैक करते हैं कि डैमेज ना हो। ओके वो लोग जो रिटेलर्स हैं तो एंड यूज़र्स होते हैं, एक वो हैं जो होलसेल में अपना बिजनेस करना चाहते हैं, उनके लिए कुछ अलग प्राइसिंग है क्या आपके पास? पार्डन जो होलसेल में अगर अपना बिजनेस करना चाहते हैं दूसरे शहरों में जी, उनके लिए आपके पास कोई और ऑप्शन है, मतलब प्राइस में फ़र्क होता है? हाँ जो होलसेलर्स हैं उनके प्राइसेस अलग होते हैं। अच्छा उनको भी हम डील करते हैं, हम डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं। ठीक है, डीलर के प्राइसेस हमारे अलग हैं। ठीक है उनको भी डील करते हैं। ठीक है अब हम कुछ प्रोडक्ट देख लेते हैं कुणाल जी। ऑलराइट थैंक यू कुणाल जी। जी नाउ द मोस्ट इंटरेस्टिंग पार्ट, हम कुछ प्रोडक्ट्स अपने व्यूअर्स को दिखाएंगे। ओके कि कौन कौन से प्रोडक्ट हमारे पास अवेलेबल हैं। हम शैंडलियर से शुरू करें, कहाँ से शुरू करें? शैंडलियर से शुरू करें। ऑलराइट जैसे ये आपके पीछे है ये वाला दिस वन, ये कहाँ से है? दिस वन राइट, दिस इज इम्पोर्टेड प्रोडक्ट, बाकी चाइना से इम्पोर्ट होता है। ओके ओके ये क्रिस्टल है पूरा? दिस इज क्रिस्टल, S4 क्रिस्टल। ओके क्वालिटी वाइज बहुत ब्यूटीफुल प्रोडक्ट है एंड LED। अच्छा LED बेस पे, इसमें बल्ब नहीं यूज होते। अच्छा जी प्रॉपर LED पीस है और ये रियल ग्लास है इसके अंदर? रियल ग्लास S4 क्रिस्टल। ठीक है S4 क्रिस्टल प्लास्टिक। हाँ एक्चुअली इनके कुछ चीपर वर्जन आते हैं जिनसे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं और उनको लगता है कि ये महंगा है उसको सस्ता बोलते हैं। सर इसमें ये होता है कि ये लाइफ टाइम वॉशेबल पीसेस हैं। अच्छा कभी भी इनके कलर फेड नहीं होते। ओ येलो नहीं होगा। अच्छा जो लोकल क्रिस्टल है उसमें यही फर्क होता है। ऑलराइट ये क्या रेंज में होगा? एनी आईडिया? सर दिस इज अराउंड 22,500। ऑलराइट बहुत सारे प्रोडक्ट हैं हमारे पास, हम कोशिश करेंगे कि कुछ 4-5-6-10 एक ओवरऑल व्यू ले लेंगे पूरे स्टोर का। जैसे ये है आप बता रहे थे टिफनी। ओके ये क्या रेंज में होगा? ये सर इसकी वैल्यू होगी 14,500। ऑल राइट इसकी अगर ये लगा रहे हैं हम कहीं तो इसके लिए वॉल के लिए मिल जाएंगे कुछ मैचिंग? हाँ वॉल के मैचिंग मिल जाएंगे सिंगलर, जैसे हम लोग ये टिफनीज में कुछ प्रोडक्ट लगे कुछ भी मैच कर सकते हैं। वो क्या रेंज में होते हैं? 5,000-6,000 अलग अलग MRP में। ओके इस सारे के सारे वैसे वॉल के देखें तो क्या रेंज में होंगे? सर इसमें 500 से स्टार्टिंग है और ओके 2,000-3,000 अलग अलग रेंज के। ओके जैसा कस्टमर को लाइक। ऑलराइट कभी कभी ऐसा भी होता है कि हमें वॉल लाइट्स अच्छी लग जाती है जी, उसको मैच करने के लिए हमें फिर शैंडलियर की जरूरत पड़ती है वैसा हो जाता है या कभी हो जाता है? हम ट्राई करते हैं। अच्छा बेस्ट से बेस्ट के हम दे दें, बाकी 90% हम ट्राई करते हैं तो मिल ही जाता।
वैसे एक चीज़ आप और भी बता रहे थे जब हमने ब्रेक लिया था प्रोडक्ट शो करने से पहले, कि कुछ जगह ऐसी हैं जहाँ पे आपने क्यूरेटेड यानी कि कस्टमाइज लाइट्स भी क्रिएट किए हैं। जी जी जी, उसमें भी आपकी एक्सपर्टीज़ है। राइट राइट। अगर कोई डिज़ाइन किसी डिज़ाइनर के सपोज देयर इज अ विश लिस्ट इन हिज और हर माइंड, यू कैन क्रिएट दैट। वी कैन क्रिएट दैट। ओके, तो मतलब लाइट्स कैन बी क्रिएटेड। हाँ, लाइट्स कैन बी क्रिएटेड। वाओ, एनी कलर एनी डिज़ाइन। वाओ, ठीक बात है। तो सर, वी विल टॉक अबाउट द शैंडेलियर्स। ये वाला जो है ये बहुत प्यारा है, वाइट कलर का। ये भी ग्लास में पूरा? ये भी ग्लास में है, कैंडल शेप शैंडेलियर है। बाकी वो S4 क्रिस्टल में। अच्छा, ब्यूटीफुल पीस है। इवन दिस पाइप पार्ट जो है ये भी ग्लास में? ये भी क्रिस्टल ग्लास है। ओके, ये क्या रेंज में होगा? सर, दिस इज 21,000 का। ठीक है, वी विल सी फ्यू मोर। ये भी बहुत अच्छे हैं, ड्रॉपलेस। अरुण जी जरा ये ऑन कर दीजिए। मीन टाइम हम एक ये वाला देख लेते हैं। रिमोट देना कुणाल जी, ये वाला क्या रेंज में होगा पूरा? सर, ये वाला इसका प्राइस है 48,500। इसको लगाने का भी एक तरीका है, जो पीछे जो चेन है इसको इतना चेन का पार्ट है इसका। right. हाइट एडजस्टेबल है, हम हाइट एडजस्ट कर सकते हैं। ऑल राइट, ये लगभग फिर भी 4 फीट के आसपास होगा। हाँ, 4 फीट के आसपास okay. होगा जी। अच्छा, आप इनको रिमोट से ऑन कर रहे हैं, मैं देख रहा हूँ। ये देखिए, ये हमारे एक्चुअली स्विचेस लगे हैं जिसके थ्रू हम ऑपरेट करते हैं। अच्छा, ये हम अपने घर में भी कर सकते हैं क्या? हाँ, लगा सकते हैं। ओके, वाओ, मैं थोड़ा सा फेड करके दिखाता हूँ। सो ब्यूटीफुल, वेरी नाइस। ये कहाँ से? सर, ये भी इम्पोर्टेड है। ओके, दिस इज ऑल्सो फ्रॉम चाइना। ऑलराइट, और ये किस एरिया के लिए लाइट है ये वाला? सर, ये भी मिनी शैंडलियर है। okay. छोटा सा अगर आपका सिटिंग एरिया वहाँ पे लगा सकते हैं। फिलिप्स अच्छा, का पीस है ये। अच्छा, ये फिलिप्स का है। ये डेकोरेटिव है, MRP 45,000 की MRP में। 45,000? या ये थोड़ा महंगा है क्योंकि इसमें छोटे छोटे अंदर क्रिस्टल लगे हुए हैं। क्रिस्टल्स हैं, देन ब्रांडेड है, फिलिप्स का है। ओके ओके, ब्यूटीफुल पीस है। हाँ, बहुत अच्छा है ये। एक्चुअली रियलाइज नहीं होता अनलेस यू कम क्लोज टू दिस। एक ये है आपके पास इन द गोल्ड कलर। हाउ मच इज दिस फॉर अप्रॉक्सिमेटली? सर, दिस इज 18,500। दिस इज फॉर अ मॉडर्न हाउस, वेरी नाइस। दिस इज मॉडर्न डिजाइन, ब्रास फिनिश, मेटल पीस है। ओके, ये क्या रेंज में होगा? इसकी वैल्यू है 26,500। ऑल राइट, तो अब हम एक काम करते हैं और एक व्यू दे देते हैं। प्राइस जिसको चाहिए होगा वो आपसे एक बार देख लेंगे, क्योंकि हर एक का प्राइस बता पाना is actually next to impossible. We'll go that side. Okay. All right. Okay. There are some floor lamps also. ये देखिए floor lamps हैं। ये क्या range में होंगे? Sir, ये भी Tiffany है, 15,000. अच्छा, ये Tiffany है। This is pedestal. Pedestal Tiffany's. Okay. And this is the floor lamp. जी. All right. Very nice white color का एक ये है। ये बड़े halls में और hotel में। Double height chandeliers हैं। हाँ। ये almost 20 foot की ceiling हो, तो उसपे लगते हैं। Okay. Alright, ये क्या रेंज में होगा approximately? This is approximate 50,000. 50,000 के रेंज में। एक ये बहुत प्यारा है, होटल की लॉबीज में बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। बहुत पॉपुलर है। ओके, ये पूरा ग्लास में? ये फुल ग्लास, फुल क्रिस्टल बीट्स। ओके, तो हमारे वो व्यूअर्स जो बोलते हैं कि चीज़ें महंगी होती हैं, आप एक बार एक्सप्लेन कर दीजिए उनको कि ये वो ये नहीं समझ पाते कि ग्लास में और प्लास्टिक में बहुत इसमें यही फर्क आता है। जो सर प्लास्टिक होगा बहुत रीजनेबल होगा, टाइम टू टाइम येलो हो जाएगा जी, लुक उसका खत्म हो जाएगा। right. ये सारा S4 क्रिस्टल है। ओके, तो ये लाइफ टाइम ये रहेगा और लाइफ टाइम वॉशेबल है। ओके, लाइफ टाइम वॉशेबल, आप इसको खोल के धुलवा सकते हैं, फिर नया दिखेगा। ऑलराइट, दूसरा पार्ट जो है वो कुणाल जी ये भी है कि जो मेटेलिक पार्ट है इसका, जनरली वो भी सस्ते वालों में काला पड़ जाता है विद टाइम। ऑलराइट, इसकी पॉलिश नहीं जाएगी। इसकी पॉलिश नहीं जाएगी। ये क्या रेंज? 85,000। ओके, मतलब ब्रैकेट्स में ना, हैंगिंग्स में। ठीक है, मैं देखा। कुणाल जी वाज टेलिंग मी अबाउट द प्राइस। दिस चैंडेलियर इज फॉर 80,000 रुपीज़, आई गेस दैट्स व्हाट ही सेड। बट लुक एट द काइंड ऑफ कस्टमर फ्लो, एंड आई एम ग्लैड सडनली अ लॉट ऑफ पीपल कमिंग इन टू बाय चैंडेलियर्स। लाइट का एक्चुअली बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है इंटीरियर डिज़ाइनिंग में। हम लोग बहुत कम रियलाइज़ कर पाते हैं इस बात को कि लाइट एक्चुअली मूड क्रिएशन के काम आता है। अब जनरली हम लोग हमारे जैसे लोग क्या करते हैं कि एक लाइट्स का हम लोग इस्तेमाल करते हैं, बल्ब लगाते हैं, ट्यूबलाइट लगाते हैं, एंड वी लीव देम ओपन विदाउट एनी एस्थेटिज्म, विदाउट रियलाइजिंग दैट द लाइट कैन क्रिएट लॉट ऑफ ड्रामा एंड वैल्यू। इट बिकम्स लाइक अ ज्वेलरी इन योर हाउस। सो व्हेनेवर यू आर पुटिंग अप द लाइट, रिमेंबर दिस कि आप अच्छा सा एक शैंडेलियर लगाएं, स्पेशली द एरिया जहाँ पर बहुत ज़्यादा गेस्ट का आना जाना है, वहाँ पर आप लाइट्स लगाएं प्रॉपर। ये देखिए, दिस इज इन अनफिनिश्ड, सो इफ़ यू वॉन्ट टू लुक एट दिस आई विल शो यू।
This is unfinished version. This is going to be finished. ये half done है. This for 80,000 rupees. I'll show you some beautiful chandeliers. Look at this one. और अगर लगता है कि महंगे हैं, तो this is a very apparent reason because everything is made of glass. They are not plastic. Remember this. And they are all imported from different countries. मैं आपको overall एक store का view दे देता हूँ. And if you like something, you can get in touch with him. So हमने ये chandelier देखा. And these are the light for the outdoor. This is for the pillars, जो आपका बाहर का exterior area होता है, boundary walls होती हैं वहाँ पर, और garden में आप ये lights लगा सकते हैं. ये corner के लिए बहुत suitable होता है because length में बहुत लंबा है ये, but make sure वहाँ पर कोई movement नहीं हो आपका आने जाने का. You can buy these lights. These are the lights. और जिसके ऊपर ये रखा हुआ है वो भी lights हैं, अपने आप में lamps हैं एक तरह के. ये सारे के सारे ड्राइंग रूम एंड लिविंग रूम के लैंप्स हैं. मेक श्योर अपने बेडरूम में आप इस तरह के दो तीन लैंप्स ज़रूर रखें, स्पेशली अपने साइड टेबल के ऊपर. ये एक बड़ा सा शैंडेलियर है, ये आप पूछ लीजिएगा, कुणाल जी विल टेल यू द प्राइस. नाउ ही इज शोइंग इट टू द कस्टमर ऑल्सो. देयर लॉट ऑफ पीपल एज आई टोल्ड यू इन द बिगिनिंग, यू कैन टॉक टू हिम. सम मॉडर्न लाइट्स, दिस इज परफेक्टली सूटेबल फॉर किचन. लुक एट दिस वन, दिस फॉर किचन, this one is for dining area, this one is for a disco or a pub or a gym, this one is also pub where ye chhota sa chandelier hai, chhote space ke liye bahut comfortable hai. And this is traditional gujarati and rajasthani art, isko bolte hain lehsan handi, bahut traditional hai ye, exterior ke liye bahut acha hai. And this is wooden, ye bhi kitchen ke liye bada acha hai. Copper looks very nice in the kitchen. Okay, there are some tiffanys and there is a droplets ka chandelier, dekhiye ye wala ek hai, ये भी बड़ा अच्छा सा है. लाइट गैलरी के अंदर देखिए बहुत बड़ा कलेक्शन है. यहाँ पे एक एल्गो करके एक ब्रांड है जिसकी लाइट्स अब हम देखेंगे यहाँ पे, जिसके ये सेक्शन में जो वॉल पे देख रहे हैं दिस इज़ आल्सो अ लाइट. एंड अब हम जाएंगे बाहर. ये विंटेज है, यूरोपियन स्टाइल की लाइट है जो कि आप एक्सटीरियर में लगाते हैं, इनको इंटीरियर में नहीं लगाना है, ये एक्सटीरियर के लिए है. और यहाँ पर एक बहुत बड़ा सा ये देख रहे हैं, दिस इज़ अ फ्लोर लैम्प, ये भी आप फाइंड आउट कर सकते हैं. मैं आपको बता देता हूँ कितने का है. इसका प्राइस कुणाल जी विल टेल यू, इसमें लिखा हुआ नहीं है. इफ़ यू लाइक एनी ऑफ दीज लाइट्स, गेट इन टच विद हिम, वो आपको इसका प्राइस बता देंगे. ये देखिए यहाँ पे सीलिंग की लाइट है, कि दिस इज़ फ्रॉम टर्की. और इटालियन लाइट्स, दिस इज़ अरमानी प्रिंट, ये पूरा ग्लास में है, सिंगल पीस. एंड देर आर सम फ्लोर लैम्प्स एंड दिस इज़ वेरी नाइस. ये देखिए ये भी बहुत अच्छा एक पीस है, परफेक्टली सूटेबल फॉर अ बार. मॉडर्न हाउस के लिए कॉर्नर लाइट्स हैं ये जो लंबे और छोटे स्पेस में होते हैं, ये जनरली लाइट्स हैं, ये कॉर्नर में लगाए जाते हैं. ये गोल्डन है बेसिकली, ये ड्राइंग रूम में लगते हैं. राउंड है ये वाला, ये जनरली लगता है आपका डाइनिंग एरिया में, डाइनिंग टेबल के ऊपर. ये जो सेट ऑफ थ्री, सेट ऑफ फोर है, ये भी रूम में लग सकते हैं, बट प्राइमरली पीपल लाइक देम ऑन एज ए फोकस लाइट. अगर आपके पास कोई क्लब है, कोई स्पा है, या आपका कोई बुटीक है, वहाँ के लिए ये बड़े अच्छे लगते हैं. बाथरूम के लिए बहुत अच्छे होते हैं. ये लाइट्स का बहुत बड़ा रोल है इंटीरियर में, तो आई विल रिक्वेस्ट कि अगर आपको कोई भी, जब भी आप इंटीरियर डिज़ाइन कर रहे हैं, तो भले ही सस्ती वाली लाइट लें, अगर आपके बजट में महंगी वाली नहीं आती तो आप, लेकिन लाइट ज़रूर लगवाएँ. स्पेशली आपका जो लिविंग एरिया है उसमें, यानी कि आपका जो ड्राॅइंग रूम है और लिविंग एरिया है उसमें, क्योंकि वहाँ पर गेस्ट का आना जाना बहुत होता है, ख़ासतौर से वो एरिया में लाइट ज़रूर लगवाएँ. ब्यूटीफुल लाइट फॉर किड्स रूम. फ्लोर लैंप्स, ओह दिस इज़ वेरी नाइस, लुक एट दिस वन, वेरी नाइस पीस. ये देखिए, ओके, वील ट्राई टू टॉक टू कुणाल जी, एक बार फिर से बात करने की कोशिश करेंगे उनसे अगर वो फ्री हो जाते हैं. ये भी बहुत अच्छा है, दिस इज़ फॉर 87,160 रुपीज़. बहुत अच्छा पीस है. दिस इज ऑल्सो कुणाल जी ग्लास का है ये भी ना? Yes, ओके, वाओ, लुक एट दिस ट्रे, लगेगा क्रिस्टल फ्लोट हो रहा. ओके, मैं नीचे से दिखा देता हूँ कुणाल जी से, लगने के बाद. ओह दैट्स हाउ इट लुक्स लाइक. ओके, ऑल राइट. अभी क्रिस्टल्स की काटी अलग. All right, so there's so many lights. I was trying to talk to him, but he's occupied. बात नहीं कर पाएंगे हम कुणाल जी से अभी. आपको नंबर फ्लैश करेंगे वीडियो में, आप देख लें. यहाँ पे लखनऊ में अगर आप हैं और तो बहुत अच्छा है, स्टोर में विजिट कर लीजिए. और अगर बाहर हैं तो यू कैन ऑलवेज व्हाट्सएप इन. मेरा फेवरेट शैंडेलियर है, आई विल गो देयर, वो मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ. द रेड कलर वन इज़ माई फेवरेट वन. नीरज जी, इसमें और कलर भी मिल जाएगा, ब्लू वगैरह कोई? ये जो रेड वाला ऐसा हाँ, ये कितने का है?
25,000 अच्छा दिस इज इन द रेंज ऑफ 25,000 रुपीज वेरी नाइस ये भी बहुत अच्छा पीस है हां दिस इज ओ अच्छा दिस एवरीथिंग इज सेरेमिक इन सेरेमिक ओ प्लास्टर ऑफ पेरिस पीओपी पीओपी वाओ ये हाउ मच इज दिस फॉर दिस इज 48,500 ओके अब आप मिल गए तो आप ही से बात कर लेते हैं सर वी विल वाइंड अप नाउ बहुत सारे हमने लाइट्स दिखा दिए आप बिजी थे कस्टमर के साथ में थैंक्स अ लॉट फॉर टॉकिंग टू अस इट वाज प्लेजर बहुत अच्छा लगा एंड वी विल फ्लैश योर नंबर और अगर आपको किसी को कोई कंफ्यूजन हो किसी भी तरह की कोई जानकारी लेनी हो तो प्लीज़ हेल्प देना ओके एनी टाइम कभी भी कॉल कर सकते ऑलराइट थैंक यू वेरी मच थैंक यू